तो हेलो गाइस, स्वागत है मेरे अपने यूट्यूब चैनल में। ये अपना पार्टी। चलो भैया, हम जा रहे हैं आज कुयेमारी और आए हैं अभी किशन की दुकान में ब्रो। तो फिर चलते हैं। फिर कहाँ जा रहे हो आप लोग? हम लोग जा रहे हैं अभी। अरे यार वीजा कैसे? चलो ठीक है, फिर जाओ, फिर मिलते हैं फिर। चलो ठीक है फिर ब्रो, मिलबो फिर। चल ठीक है ना? हाँ ओके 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 ओके। चलो गाइस, तो अभी हम शुरू करते हैं। ठीक है ऐसे? ओके चालू है। चलो चलो गाइस, तो हम अब चलते हैं। ये चलो गाइस, तो आज अब हम चलते हैं अपनी मंजिल की ओर। आज हम जा रहे हैं वीजा का सॉरी हम जा रहे हैं आज कुयेमारी। अरे यार मैं भी क्या बोल रहा हूँ, जब इसमें वीजा का सब बोल रहा हूँ, इतना भी याद नहीं है। ये जो है ये केशकाल तरफ है, कोंडागांव जिले के केशकाल विकास खंड में। तो काफ़ी अच्छा एरिया है वैसे, बहुत सारे आपको वाटरफॉल मिल जाते हैं उसमें। बारिश तो वैसे होने का चांस है, इसमें कुछ नहीं बोल सकते हम। हमने रेनकोट भी नहीं रखा है, सोचे कि आज भीग जाएंगे। चलो कोई बात नहीं, दिक्कत नहीं है। ओह क्या हुआ आज? अरे कॉप्स कॉप्स, ओहो ऐसा था क्या? चलो कोई नहीं, फिर भी हमने हेलमेट तो पहना हुआ है। चलो फिर आपको ले चलते हैं। सो गाइस, मैं जो ये शूट कर रहा हूँ वो कोई एक्शन कैमरा नहीं है मेरे पास, मैं अपने फ़ोन से ही शूट कर रहा हूँ ये। सो आप कमेंट करके बताइए कि इसका व्यू जो है कैसा आ रहा है इसमें, और इसकी वीडियो क्वालिटी भी कैसी है ये भी बताना आप सब। ओह माय गॉड, लग रहा है कि जाने दिया जाना चाहिए। अच्छा समझ गया मैं किस चीज़ पे। यहाँ जो है सर्व आदिवासी समाज का जो है चक्का जाम किया गया है, बट लग तो रहा है हमें जाना दिया जाए। देख रहे हैं आप, सबको रोका जा रहा है यहाँ पे, और यहाँ पे चक्का जाम किया गया है। चलो गाइस, फिर हम निकलते हैं यहाँ।
बोर्ड भी तो नहीं लगा था उस। तो गाइस हम यहाँ पे फरसगांव पहुँच गए हैं और हमारे सामने आए हमारे सैंडी मामा। चलो ठीक है मामा, चलो फिर अब हम लोग यहाँ से निकल रहे हैं दोस्तों। और अब हम सैंडी मामा से मिल के यहाँ से निकल रहे हैं। तो इनके पास भी जो है V3 है, मॉन्स्टर एनर्जीज एडिशन। और क्या ही बताऊँ दोस्तों, V3 एक अलग ही लेवल का बाइक वो है, ऑल इन वन परफॉर्मेंस इसका। मैंने चलाई भी है और बहुत अच्छी लगी, लेकिन मेरे को बाइक BS4 मॉडल है वैसे, 2019 मॉडल, वो लास्ट पीस थी शायद वो। अरे भाई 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 कैसे तो अब हम लोग यहाँ फरसगांव से निकल चुके हैं। तो अभी हम आ चुके हैं कुयेमारी वाला रास्ते में। और जब मैं यहाँ पे आया था तो ये रास्ता बना हुआ नहीं था, अभी भी वैसे रास्ता कच्चा ही है, बन रहा है वैसे अभी। तो चलो देखते हैं फिर। तो आपको पता चल ही रहा होगा कि देख के कि क्या हालत हो गई है पूरे रास्ते का, क्योंकि यहाँ पे जो है हज़ारों सैलानी आते हैं।
देखते हैं कौन सा है ये, लिंगोदरह झरना। अच्छा तो दोस्तों चलते हैं फिर हम लोग यहाँ लिंगोदरह झरना, आपको दिखाते हैं लिंगोदरह झरना। तो चलो गाइस फिर देखते हैं हम यहाँ कब झरना कैसे आता है। यहाँ कहाँ वाटरफॉल है यार, अच्छा नीचे है। गाइस अभी हम पहुँच चुके हैं यहाँ, तो चलिए आपको नज़ारा दिखाते हैं यहाँ। चलो तो गैस अभी हम यहाँ इस झरने से निकल रहे हैं, तो आपको कैसा लगा है झरना कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए हमको। तो बहुत से झरने हैं अभी बस से, तो चलिए चलते हैं फिर उनको कवर करते हुए। तो चलिए फिर, काफ़ी चेंज हो गया दोस्तों ये 2-3 साल में। तो वाह अमेजिंग। और गाड़ी का भी लग रहा है एक्स्ट्रा बैंड बजने वाला इस रास्ते पे। देखो कौन बाटा है जलप्रपात होना बेड़ा जलप्रपात 500 मीटर। ये वाला में चलते हैं पहले, कोड़ा का कौन सा वाला में जाएंगे, ये वाला। कौन सा वाला में जाएंगे? यहाँ कितना लेते हैं? वाह यहाँ तो भीड़ तो काफ़ी लग रही है। कितना टिकट है? कितना टिकट है? 2 जन
भीड़ तो काफ़ी लग रही है वैसे। चलो देखते हैं। अच्छी खासी भीड़ तो दिख रही है वैसे यहाँ। हमारी कौन सा कोडाकाल जलप्रपात है, तो चलिए चलते हैं। अभी हम नीचे उतर रहे हैं कोडाकाल जलप्रपात में, तो आप देख सकते हैं। हमारी का ये जलप्रपात काफ़ी बहुत ज़्यादा है, बहुत बेहतरीन है। तो आप भी अगर आना चाहें तो बिल्कुल आप आ सकते हैं। ये केशकाल से ज़्यादा दूर नहीं, लगभग 14 से 15 किलोमीटर अंदर में है। और क्या बताऊँ, यहाँ पे आपका दिल खुश हो जाएगा देखिए। तो बिल्कुल आइए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक कर दीजिए अगर वीडियो पसंद आए तो। और कमेंट सेक्शन में आपको वीडियो कैसी लगी आप जरूर बताइए। ठीक है फिर गाइस, तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। तब तक जय हिंद। वीडियो देखने के लिए बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दीजिए।